Hả? Có thế nào? Xử lý có lộn này. Này, gì đó. Chết rồi. Đấy. Phải có lần nào đó. Cho nó hết. Cái phần này này. Ở đâu? वो देखिए खड़ा होता है खड़ा होता नहीं लाते कभी लाना खराब लाना पहला खराब लाना जो खराब नहीं होता सब उसमें हिलाई तो लेते वो लाना जल्दी वो कोई नहीं लाया ना। हाँ रूम में खत्म हो गया तो हाँ तक डालने दे काली पहले उसमें मशरूम में मेरा तो होगा इसलिए नहीं लाया क्या और बताना है हो जाता है ऐसे कभी ये सही है क्या कौन पड़ा पानी तक देखिए कहाँ नाम लिखा दीजिए तो हाँ जो दिखा रहा हूँ क्या देखिए अभी खत्म हो रही है दोनों हाथ लगते हैं
क्या ही तो टाइम है। देखो का बीमार पड़ गया शुरू में गया था, बहुत बीमार पड़ा है यार। ये नंबर ये नंबर था ना। कौन नंबर बोला था? देखा होगा मतलब तीन दावा तो बोला हम देखो कौन वाला बात तो नहीं बताया। पूरा है जल्दी से 66 5,000 100 128 113 1000 रुपये डबली होने के लिए दवाई लेना है क्या? नहीं चेक करो तुम जल्दी है ना। कौन पंजाब में बहुत सेवा है, सारे को तो सेवा है। पर नाम नहीं कर रहे हम पंजाब का नाम मोड़ा भी बच्चे लोग चेक कर रहे हैं पर अकाउंट नंबर वाले कैसा वाला है दिखा रहे वो तो नहीं खाया लगता है सुदम वाला पूछा तुम लोग खाए तो क्या बोला हलाल वाला बोले कि इसे खटा बोले क्या बोलता चाहिए हाँ हलाल वाला हम लोग हलाल थोड़ी खाते हैं हमारे बेच रहे लोग मुसलमान थोड़ी वो लोग सब हिंदू है सब हिंदू लोग सब बना रहे हैं तरीके से पढ़ाई करके हम बताओ तो इधर तो होता है देखा तो सारा है तो बचपन की वो यादें
क्या होता है भाई? मतलब पैसे जुगाड़ लेके लेके आ गए हैं। हम खीरा लाए हैं बाजार से खाने के लिए, हमको खिलाए हैं, हम ना खाए। उसी में काट के डाल दे, बन जाएगा इसमें उसी में। लेग पीस हो जाएगा। दिमाग खराब है, तुम खाएगा भी जिंदगी। हाँ तो खिला दोगे तब ना खाएगा जिंदगी, मुझे तो नहीं खाया होगा, मगर तुम खिला दोगे तो खा भी लेगा। थोड़ा ढेर डाल दो थोड़ा इसमें, डाल दे, निपट जाएगा सबके सब। डाल दे। कितना जगह डाल दो। खीरा का सब्जी बनता है, खीरा जो खाया अभी वो बना था वो खाने के लिए कहाँ पर लंबू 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 ना था, केम टाइप था किडू में, कैम टू में है वो खीरा सब्जी। वो हटा हुआ था खाने खाने को। और नहीं खाएंगे। अभी बात नहा लेंगे खत्म हो जाएगा। नहीं भैया, घर पूजा होता है। काल नहीं खाओगे? नहीं, कहाँ खाते हैं, इसीलिए तो नहीं खाते हैं, इसलिए तो गुस्सा होता है। मंगल को खाते नहीं है, गुरुवार को पूजा करने, बुधवार को खाते नहीं है, शुक्रवार फिर शनिवार को खाते नहीं है, सोमवार को हमको जाना रहता है मंदिर। मीट मछली खा के एक दिन पहले राक्षस भोजन नहीं करना चाहिए। और सोनी साहब के लिए आया था, वो बेचारा जा रहा है वहाँ विष्णु भगवान को दर्शन करने, थोड़ा खा के जाएगा नाच मुद्रा। क्या बता सकते हैं? टाइम चल रहा है, मतलब टाइम चल रहा है ना बेटा, तो खराब खा लेंगे अब आगे से वो नहीं खाएंगे और वो नहीं खाएंगे। हाँ भाई कर लो। हाँ भाई देखो। हाँ करिए कोई मतलब नहीं करना। हाँ ये खेलने बची है। नहीं मिल रहा है जितना छोड़ के गया, थोड़ा सा अपडेट गया तो छोड़ के सब का भूखा थोड़ी मत है। तू क्या खाइए सुबह डबल वाली कहीं है उसको सलाद काटेंगे। कोटा दे दो, कोटा उसको कोटा कर देता हूं। वो डाली होता है एक कैसे काट दिया? और खाना आ गया।
मैसे के सेवा हाँ शरीर की वजह से बढ़िया है पुराना आदमी का हाँ हाँ और एगो सोनू ऑपरेटर था यहाँ उज्जैन वाला में 2011 से भी तरह काम कर रहा था हमसे लगा हुआ कम हो गया उत्तम एगो है 2010 से काम कर रहा है जितना तो कोई जब और ज़्यादा लोगों का पेमेंट नहीं है तो कितना तो कवर हो सकता है। हाँ हाँ नहीं 10 साल 15 साल तो आदमी काम किया करना चाहिए। हाँ पढ़ने में कर देते हाँ सही है नमक सही है किसमें छिली हो चाकू से ले हाँ ऐसा लगा एकदम उसमें छिला छिले एकदम पूरा पतला पतला लगता है क्या दे हां मेरे काम किया होटल यार बदला कर रहा है क्या तो चलो पूरा दुनिया छोड़ के हमारे भाइयों के लिस्ट में नाम दे दो छटनी में तो बस खा लो हाँ हाँ आओ बेटा कभी कर जाएगा कभी कर जाए तरीका इतना घर में ऊपर से बर्फ पानी माथा खाना पीता है हमें रह सकते ठंडा पानी है बहुत क्या हो है ना बिल्कुल क्या है जितेंद्र होकर खासम खास आदमी